बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं भाई आप लोग। आप सबको मेरी तरफ़ से आज जश्न आज़ादी मुबारक हो। आई होप कि आप खूब इंजॉय कर रहे होंगे भाई। बिल्कुल आप जो है जश्न आज़ादी में अपने जो आज़ादी के लिए जिन्होंने जदोजहद की उनको ज़रूर याद रखें और अपने मुल्क के लिए, अपने वतन के लिए, हम सब के लिए दुआए खैर करें। ठीक है। अच्छा, इसके साथ साथ जो है आपको स्टडी को भी जारी रखना है, क्योंकि मुस्तकबिल जो है वो आप ही लोगों के हाथ में है इस मुल्क का। तो इस वजह से जो है स्टडी भी बहुत ज़रूरी है, तो साथ साथ हम स्टडीज़ का भी ध्यान करेंगे। तो चलते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। जी तो स्टूडेंट्स, आज जो हमारा फ़िज़िक्स की बुक है क्लास मैट्रिक है और हमारा चैप्टर नंबर 11 साउंड जो है आज फिनिश होने जा रहा है। लास्ट के उसके जो हैं 2 न्यूमेरिकल्स रह गए थे, 3 और 4। अच्छा, 3 क्या है देख लें जल्दी से। न्यूमेरिकल: अ शिप यूजेज इलेक्ट्रोसोनिक पल्सेस टू मेजर द डेप्थ ऑफ द सबमरीन। अ साउंड पल्सिंग इज ट्रांसमिटेड इनटू द सी एंड द इको फ्रॉम द सी बेड इज़ रिसीव्ड आफ्टर 40 मिली सेकेंड है ये। ठीक है। और ये सी बेड जो है ठीक है, यानी सतह समुद्र के बिल्कुल नीचे। द स्पीड ऑफ साउंड इन सी वाटर इज़ 1480 मीटर पर सेकेंड। देखें, एयर की अलग होती है, आपको पता है 331 है और यहाँ पे 1480 मीटर सेकेंड है। कैलकुलेट द डीपनेस ऑफ द सबमरीन। आपको डीपनेस मालूम करनी है। देखें, इको का आपको मैं पहले तरीका बता चुका हूँ। जो भी आवाज़ गूंजती है ना, वो एक तरफ से सफ़र करके फिर रिटर्न जब आती है तो तब उसकी गूंज सुनाई देती है। तो इसलिए इसकी जो ट्रैवलिंग है वो 2 साइड हो जाती है। तो इस बात को आपने जहन में रखना है जब भी इको का कोई भी न्यूमेरिकल आता है। अच्छा जी, अब इसमें टाइम कितना है, 40 मिली सेकेंड्स है, तो हम उसको 1000 से डिवाइड कर देंगे तो 0.04 सेकेंड आ गया। और वॉल्यूम आपको मालूम है, यानी स्पीड जो है आपको मालूम है 1480 मीटर पर सेकंड है। हमें डिस्टेंस मालूम करना है। ठीक है। डिस्टेंस के फार्मूला पहले भी इससे पहले न्यूमेरिकल में मैं आपको वो बता चुका हूँ। तो ये फार्मूला जो है ये डेटा हमने पुट कर लिया, अब फार्मूला पुट करना है। तो D = V × T। तो हमारी जो वेलोसिटी स्पीड है 1480 है और मल्टीप्लाई बाय 0.04 सेकेंड है। तो हमारा डिस्टेंस आ गया 59.20 मीटर। अब ये चूँकि जो डिस्टेंस आया है ये 2 साइडेड का है, क्योंकि इको थी आपको बता चुका हूँ मैं। तो ये पहले भी मैंने आपको ये लिख कर दिया। इन 40 सेकेंड साउंड हैज़ टू ट्रैवल 40 मिली सेकेंड है ये। साउंड हैज़ टू ट्रैवल ट्वाइस द डिस्टेंस टूवर्ड द सी बेड एंड देन बैक टू द शिप। देन तो क्या होगा, 2 से हम डिवाइड कर देंगे तो 29.60 मीटर हमारा ये आंसर आ जाएगा, जो आपके बुक का भी आंसर है। अच्छा जी, उसके बाद जो नेक्स्ट न्यूमेरिकल है 4, इसके अंदर 3 क्वेश्चन है एक ही के अंदर। ठीक है। मेन क्वेश्चन क्या है, एट नाइट बैट्स emit साउंड टू डिटेक्ट देयर प्रे, द स्पीड ऑफ साउंड इन एयर 340 मीटर पर सेकेंड। देखें, रात है और जो चमगादड़ है उसको अपने शिकार की प्रे मतलब जो है वो सिग्नल्स मिल रहे हैं, पल्सेस मिल रही हैं। और स्पीड ऑफ द एयर साउंड की एयर में क्या है 340 है। तो इसमें 3 क्वेश्चन है। पहला ये, अ बैट इमिट्स अ पल्स ऑफ द साउंड ऑफ वेव लेंथ 0.0080 मीटर है। और कैलकुलेट हमें क्या करना है, फ्रिक्वेंसी ऑफ द साउंड। ठीक है, फ्रिक्वेंसी मालूम करनी है, वेव लेंथ भी हमें मालूम है और हमारे पास जो है वेलोसिटी स्पीड तो दी हुई है 340। ठीक है। तो हमें फ्रीक्वेंसी मालूम करनी है। तो इसमें जो है फार्मूला, ये डेटा बना दिया, फार्मूला पुट करते हैं। जी हाँ, तो आपको पिछले चैप्टर में भी हमने यही पढ़ा था, वेलोसिटी = F × लैम्डा और इसमें मैंने WL लिखा हुआ है। तो फिर क्या हुआ, हमें फ्रीक्वेंसी मालूम करनी है, तो WL इस तरफ डिवाइड की पोजीशन में आ जाएगा और फिर हम 340 को डिवाइड कर देंगे 0.0080 मीटर से। ठीक है। तो हमारे पास फ्रीक्वेंसी आ गई 42,500 हर्ट्ज़, जबकि बुक में हमारा आंसर जो है वो 42.5 हर्ट्ज़ है। वो गलती से मिसप्रिंट हुआ है, वो किलो हर्ट्ज़ है। तो मैंने क्या किया, इसको चेंज कर दिया किलो हर्ट्ज़ में 1000 से डिवाइड करके, तो हमारा बुक वाला आंसर आ गया। उसके बाद इसी का सेकंड है, द पल्स ऑफ साउंड हिट्स इट्स प्रे एंड इट्स इज़ रिफ्लेक्ट इन द बैट रिसीव द पल्स 0.10 सेकेंड आफ्टर इट इज़ एमिटेड
कैलकुलेट द डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय द पल्स ऑफ साउंड ड्यूरिंग दिस टाइम। देखें अब वो जो साउंड है वो शिकार के साथ हिट करके वापस आया, यानी वही इको जो है, तो उसने 10 सेकेंड लिया। तो अब हमें वो डिस्टेंस बताना है जो उसने कैलकुलेट द डिस्टेंस जो उसने ट्रैवल किया। तो देखें चूँकि वही वाली बात आ गई कि 2 साइडेड ट्रैवल किया गया वो डिस्टेंस, ठीक है। तो हमने फार्मूला तो वही होगा D = V × T। तो हमने 340 को जब मल्टीप्लाई किया 0.10 सेकेंड से तो 34 मीटर्स आ गया। अब चूँकि साउंड ट्रैवल ट्वाइस हुआ, ठीक है, तो हमने उसको 2 से डिवाइड किया तो हमारा बुक का आंसर 17 मीटर आंसर आ गया। ठीक हो गया। अब इसका जो थर्ड सेक्शन है उसमें थोड़ा सा मैंने आपको बताया था कि चैप्टर नंबर 11 के न्यूमेरिकल्स में ये थोड़े से प्रॉब्लम्स चल रहे हैं। तो इसमें उन्होंने दोबारा पूछा कि चमगादड़ का और शिकार के बीच में कितना फ़ासला है। तो भाई फ़ासला तो हम पहले ही बता चुके हैं, ठीक है। जब वेलोसिटी भी वही है, आपने वेलोसिटी भी चेंज करने को नहीं बोला, टाइम भी वही है, आपने कोई टाइम न्यू दिया ही नहीं, मेंशन ही नहीं किया, तो फिर इसका मतलब है कि हमारा डिस्टेंस तो वही रहेगा ना, यानी चमगादड़ और शिकार के बीच में जो हमने डिस्टेंस 17 मीटर लिया था वो वही रहेगा, 8.5 नहीं बन सकता। क्यों? क्योंकि पहले ही 34 को हम 2 से डिवाइड कर चुके हैं, दोबारा 2 से हम डिवाइड नहीं कर सकते। अगर हम 17 को 2 से डिवाइड करें तो 8.5 आ जाएगा आंसर। लेकिन चूँकि हम पहले ही 1 साइडेड ट्रैवलिंग का डिस्टेंस ले चुके हैं और यही ओरिजिनल ट्रैवलिंग डिस्टेंस है। तो आई होप कि आपको अच्छी तरह समझ आ गया होगा। अगर कोई चीज़ इसमें समझ ना आई हो तो आप ज़रूर कमेंट्स कीजिएगा। और इसके अलावा मैं इस पूरे चैप्टर का जो PDF है, जो अब तक मैं अलग अलग वीडियोस में दे चुका हूँ, वो पूरे इस चैप्टर का एक्सरसाइज PDF में इसके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लेट नाइट ऐड कर दूँगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। और अगर किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो आप ज़रूर कमेंट्स कीजिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।